अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे और बहुत ज़्यादा खुश होंगे। तो जनाब, आज अपने चैनल पर मैं एक बहुत ही अच्छी सी रेमेडी आपके साथ शेयर करने लगी हूँ। जैसा कि मौसम जो है वो सर्दियों का स्टार्ट होने वाला है, बल्कि स्टार्ट हो भी चुका है। और जिस तरह का सीज़न है, कभी सर्दी कभी गर्मी, जिससे बच्चों का बहुत ज़्यादा गला ख़राब हो रहा है, कफ़ का बहुत ज़्यादा इशू हो रहा है, सीने में बहुत ज़्यादा जकड़न हो जाती है, खांसी इतनी ज़्यादा हो रही है जिसकी वजह से बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं कि उनके साथ क्या हो रहा है। बहुत ज़्यादा बलगम, बहुत ज़्यादा रेशा आ जाता है। तो उसके लिए बहुत ही अच्छी रेमेडी आज आपके साथ में शेयर करने लगी हूँ, जिसके बनाने के बाद आप यकीन करें, महंगे से महंगे डॉक्टर की जो दवाइयाँ हैं ना, वो भी बिल्कुल एक तरफ, और ये वाली मेडिसिन और ये वाली रेमेडी एक तरफ। तो ये जनाब है सुहागा, ठीक है, जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते होंगे। जो जानते होंगे उनको पता है। तो आपने इसका बहुत छोटा सा पीस ले लेना है। अगर आप पंसार से लें तो आपको ये देखें 50 रुपीज़ का उन्होंने मुझे इतना सारा दे दिया था। ये छोटा सा टुकड़ा आपने ले लेना है और इसको आपने तवे पर अच्छे से गरम कर लेना है, ठीक है। जैसे हम फिटकरी को जब गरम करते हैं तो उसकी एक प्रॉपर उसकी शक्ल जो होती है वो बिल्कुल चेंज हो जाती है, मतलब वो फूल जाती है और इसके बाद वो एक पाउडर फॉर्म में आ जाती है। तो आपने भी सेम ऐसे ही इस सुहागा के छोटे से पीस को लेना है, ठीक है। आगे चलकर मैं आपको बताऊंगी कि इसको आपने कितना इस्तेमाल करना है और कैसे इस्तेमाल करना है, ठीक है। आप यकीन करिए, इतनी कोई ज़बरदस्त रेमेडी है। अगर आपके बच्चों को मुसलसल खांसी है, नज़ला है, और अगर आप बच्चे का रेशा जो है वो सीने में रखा हुआ है और उसको नींद नहीं आ रही है, उसे बेचैनी रहती है, रात भर वो जागता रहता है, खांसता रहता है, तो ये एक बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही माशाल्लाह से मैं आपको बता रही हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह इससे बच्चे बहुत अच्छे से सेहतयाब हो जाते हैं। और जो उनका रेशा होता है ना, या जो भी बलगम होता है, या तो वो उल्टी की वॉमिट करके वो निकाल देते हैं या फिर स्टूल से पास हो जाएगा। यकीन करिए, इतनी ज़बरदस्त रेमेडी आपके साथ में शेयर करने लगी हूँ। तो बस आपने अच्छे से इसको तवे पे इस तरह से कर लेना है, ये एक क्रिस्पी सा ना पाउडर बन जाएगा। अब आपने इसको तार लेना है और मुकम्मल तौर पर इसको ठंडा कर लेना है, ठीक है। जैसे ये ठंडा होगा ना तो ये क्रिस्पी सा बन जाएगा, ठीक है। बिल्कुल एक क्रिस्पी पापड़ से लेयर सी बन जाएगी, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, या तो आप उसको किसी भी तरह से पीस लें जैसे आपको ठीक लगे, लेकिन अगर आप स्पून की बैक साइड से इसको इस तरह से प्रेस करेंगे तो ये आराम से पाउडर फॉर्म में आना शुरू हो जाएगी, ठीक है। ये बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से ना इजीली मुझसे हो रहा था, तो मैंने इसको इस तरह से किया तो ये ऐसे ही जो है वो इजीली पाउडर बनता जा रहा था, ठीक है। तो आपने इसी तरह से इसको प्रेस करते हुए ना इसका आपने पाउडर बना लेना है, ठीक है। तो बस अच्छा, इस सीज़न में क्या होता है, बार बार बच्चों को खांसी, नज़ला, ज़ुकाम हो रहा होता है, तो बार बार बच्चों को एंटीबायोटिक देने से बहुत ज़्यादा परहेज़ किया करें। उससे बहुत ज़्यादा बच्चों को एंटीबायोटिक देने से उनकी हेल्थ के लिए ठीक नहीं होता। तो ये नेचुरल रेमेडीज़ बनाएं और उसको इस्तेमाल करें। अच्छा, ये देखिए, ये पाउडर फॉर्म में आ चुका है। जो थोड़ी बहुत चंक्स हैं उनको साइड पे कर देंगे और पाउडर हमें यूज़ करना है। अच्छा, एक छोटी सी हम ले लेंगे कटोरी, ठीक है। उसमें लेंगे शहद। अच्छा, कोशिश कीजिएगा कि शहद ओरिजिनल ही हो, ठीक है। तो ये मेरे पास छोटी और बड़ी मक्खी का जो है वो असली जो है वो शहद है। तो आपने क्या करना है, 2 चम्मच भर कर आपने शहद के ले लेने हैं, ठीक है। ये मैंने 2 चम्मच शहद के भर कर ले लिए हैं, बड़े चम्मच, ठीक है। अब आपने क्या करना है, सुहागा की कितनी क्वांटिटी लेनी है, सिर्फ चुटकी भर, ठीक है। जैसे 1 चुटकी, 2 चुटकी और 3 चुटकी, ठीक है। सिर्फ 3 चुटकी आपने 2 चम्मच शहद में डाल देना है, ठीक है। डालने के बाद आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। और मिक्स करने के बाद इसका एक अच्छा सा जो है ना आपका एक मिक्सचर बन जाएगा। आपने इसको रख लेना है, ठीक है। और मिक्सचर जब बन जाएगा तो आपने क्या करना है, इसको बच्चे को जो है वो हल्का सा चटा देना है, ठीक है। 1 टीस्पून, हाफ़ टी स्पून, 1 टीस्पून तो ज़्यादा हो जाएगा। बस आपने 1/4 टीस्पून के बराबर ना आपने अपनी फिंगर से ही आपने इसको चटा देना है बच्चे को। अगर तो बड़ा बच्चा है तो आप उसको हाफ़ टी स्पून भी दे सकते हैं। तो आपने अब इसको कौन सी वाली एज के बच्चों को देना है,
6 मंथ के बाद वाले बच्चे को आप दे सकते हैं। 6 मंथ से पहले छोटे बच्चे को आप ये नहीं दे सकते, ठीक है। 6 मंथ्स के बाद आप इस रेमेडी को आप दे सकते हैं 1 2 3 4 5 अप टू ऑनवर्ड 6 मंथ के बाद, ठीक है। तो ये आप बनाइएगा और आपने मुझे बताना है कि इसको इस्तेमाल करने के बाद आपको कितने फ़ायदे मिले, आपका बच्चा कितने सुकून में आया। यकीन करें ये बहुत ज़बरदस्त रेमेडी है। जब आप इसको बनाएंगे आप मुझे दुआएं देंगे और आपने मुझे कमेंट करके बताना है कि आपने इसको बनाया, इस्तेमाल किया तो आपको इसके कैसे रिज़ल्ट मिले। इसी के साथ मिलते हैं किसी नई